क्या आपको पता है अमेज़न जंगल दुनिया का सबसे खतरनाक जंगल है। ये जंगल इतना बड़ा है कि उसके अंदर यूनाइटेड किंगडम जैसे 23 देश समा सकते हैं। इसका एरिया 55 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला है और यही वो खतरनाक जंगल है जहां दुनिया का सबसे खतरनाक जीव ग्रीन एनाकोंडा पाया जाता है। और जो हम अभी सांस ले रहे हैं उसका 20% अमेज़न रेन फॉरेस्ट से ही आता है। यहाँ शायद ही कोई ऐसा हफ्ता जाता हो जिस दिन बारिश ना होती हो। और ये इतना घना है कि जब यहाँ बारिश पड़ती है तो बारिश की बूंदों को जमीन तक पहुंचने में 10 मिनट का समय लगता है। इस जंगल में 16,000 पेड़ पौधों की प्रजातियां पाई जाती है और 300 स्पीसीज अजीबोगरीब जानवर की प्रजातियां पाई जाती है। यहाँ ऐसे ऐसे जीव पाए जाते हैं जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। और आप लोगों को इन सब चीजों में दिलचस्पी है तो हमें फॉलो जरूर